नेचुरल तरीके से खांसी को कंट्रोल करना चाहते हैं, गर्म पानी और शहद गला को कोट करता है और खांसी को तुरंत शांत करता है। अदरक का नेचुरल एक्सट्रैक्ट बलगम को तोड़कर साफ सांस लेने में मदद करता है। हल्दी दूध के एंटीओक्सीडेंट पार्टिकल्स गले की सूजन को कम करते हैं। नमक पानी से गरारे करने से बैक्टीरिया हटते हैं और इन्फेक्शन कंट्रोल होता है। तुलसी के गर्म वेपर्स एयरवेज को खोलते हैं और कंजेशन को कम करते हैं।